हे दोस्तों नमस्कार, मैं आर्यन जायसवाल आप सबका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल डियर गुरुजी पर। सो गाइस, यहां पर एक बड़ी खुशखबरी आ रही है कि जो रेलवे लोको पायलट का एग्जामिनेशन है उसका एग्जामिनेशन डेट आ चुका है। जी हां, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमें अनअकैडमी फॉलो नहीं किया तो वहाँ पर जाके फॉलो कर लें। वहाँ पर मैं एक एजुकेटर हूँ और मैं आपको वहाँ पर रीजनिंग, जीके, जीएस और मैथमेटिक्स के वीडियो प्रोवाइड करवाता हूँ। तो अगर आपने फॉलो नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहाँ पर क्लिक करके आप फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, मिनिस्टर ऑफ रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की तरफ से यहाँ पर आज ये जो ऑफिशियल तिथि है वो घोषित कर दी गई है सेकंड स्टेज सीबीटी के लिए। जो रिजल्ट है वो कब आएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं, कैंडिडेट आर एडवाइज टू नोट दैट सेकंड स्टेज सीबीटी इज लाइकली टू स्टार्ट फ्रॉम 19 नवंबर। जी हाँ, 19 नवंबर से जो है वो स्टार्ट हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, और यहाँ पर जो रिजल्ट है आपका कब आएगा वो 5 नवंबर, बिफोर 5 नवंबर द रिजल्ट प्रोसेसिंग फॉर द फर्स्ट स्टेज सीबीटी इज फाइनल स्टेज लिस्ट ऑफ कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड फॉर सेकंड स्टेज सीबीटी फॉर ईच RRB based on their merit and post preference is likely to be published on or before 5 नवंबर। जी हाँ, 5 नवंबर से पहले या 5 नवंबर तक यहाँ आपको दे दिए जाएंगे और 19 नवंबर से आपके एग्जामिनेशन स्टार्ट है। तो बिल्कुल आपके पास बहुत कम समय बचा हुआ है, तो अपनी तैयारी में लग जाओ और रिजल्ट का वेट करो। रिजल्ट आपका आने वाले इस हफ्ते में आपका आ जाएगा। तो बस यही जानकारी छोटी सी देनी थी। अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो, अपने सारे दोस्तों को शेयर कर दो जो भी फॉर्म भरे थे, जिन्होंने पेपर दिया था। तो अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।